जो घटना हुई बम्बई में वो हमें तो बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा है कि ये घटना हुई है लेकिन हमारा एक नेता बाबा सिद्दीकी ये बहुत सालों से पॉलिटिक्स में काम कर रहे हैं यहाँ बम्बई में उन्होंने कॉरपोरेटर के नाते भी शुरू में काम किया दस साल और उसके बाद कांग्रेस के एक एमएलए के नाते भी उन्होंने 99 2004 2009 ऐसे तीन टर्म वो चुनाव जीत के आए बहुत अच्छा असेंबली में भी उनका काम था मैंने खुद देखा मिनिस्ट्री में भी वो थे मिनिस्ट्री में भी उनका काम बहुत अच्छा होता था जो भी उनका डिपार्टमेंट है उनके डिपार्टमेंट का पूरा स्टडी करके लोगों को कैसी मदद हो सके इसके बारे में वो ज़्यादा ध्यान देते थे और कल जो बात जो घटना हुई है वो घटना आज तक हमें विश्वास नहीं हो रहा है कि ऐसा कुछ हुआ है लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट ने तुरंत उसके बारे में जानकारी शुरू की है दो लोगों को उनके हाथ में लगे हैं दो लोग और और भी कुछ लोग हैं। उनको ढूंढने के लिए उनको लाने के लिए पांच टीम पुलिस डिपार्टमेंट ने लगवाई है और अलग अलग स्टेट में उनको भेजा है सीएम एम साहब भी इसके ऊपर ध्यान उनका ध्यान दे रहे खुद होम मिनिस्टर भी दे रहे और मेरा भी है हमारे बाकी साथियों का भी है और जल्द से जल्द पता चलेगा कि एग्जैक्ट ये सब करने का कारण क्या है किसने ये सब सुपारी दी किसने ये ये सब किया आ, इसके बारे में तुरंत तुरंत नहीं लेकिन एक दो तो दिन में ही पता चलेगा ऐसा मुझे विश्वास है शार्ण और शार्ण आज साढ़े आठ बजे बड़ा कब्रस्तान मरीन लाइन्स में जो है वहां उनको दफनाया जाएगा सरकारी इतमानी दफनाया जाएगा राजकीय सम्मान से और उसके बारे में भी गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने ऑर्डर्स निकाले हैं और अभी थोड़ी देर के बाद पोस्टमार्टम होने के बाद आ, उनको उनके घर में लेके जा आ, लेके जाने वाले हैं और वहाँ कुछ टाइम रखने के बाद उनकी जो कॉन्स्टेंसी है वहाँ लोगों को आ, दर्शन के लिए रखने वाले हैं और फिर बाद में रात को साढ़े आठ बजे ये सब आ, उनके दफन दफनाने की पूरी ये हो जाएगा दादा अपोजीशन दा दा लीडर यहाँ आए थे उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था फेल हो चुकी है अब पूरे महाराष्ट्र में सबको बुलेट प्रूफ जैकेट दे देना चाहिए क्योंकि सरकार और ये सब फेल ये है इस्तीफा देना ये देखो, चाहिए देखो वो तो बोलेंगे ही बोलेंगे ऐसे अब बिल्कुल नहीं होना चाहिए था अभी अपोजिशन वालों क्या बोलेंगे वही बोलेंगे लेकिन हमारा काम है कानून ठीक रखना कानून व्यवस्था ठीक न रखना और उसके बारे में और भी जो भी तो ये हमारे चीफ मिनिस्टर डिप्टी चीफ मिनिस्टर कल रात को खुद आए थे उनसे पता चला कि उनके कल मैं पूना में था मैं सुबह यहाँ पहुंचा लेकिन मेरी रात को देर से देवेंद्र जी के साथ भी बात हुई चीफ मिनिस्टर साहब के साथ भी बात हुई उन्होंने बताया कि इसके पीछे कौन है किसका हाथ है ये हम ढूंढ के ही निकालेंगे हम जरूर उसका बंदोबस्त करने वाले हैं जिन्होंने ये सब कदम उठाया और अपोजिशन वालों को जो भी बोलना है वो बोल सकते हैं लेकिन मेरी इतनी उनको विनती है कि अपना एक साथी उन्होंने कांग्रेस में भी काम किया हमारे महाविकास आघाड़ी में भी उन्होंने काम किया अभी राष्ट्रवादी कांग्रेस में आके वो महायुति का भी एक घटक बने थे और अच्छी तरह से काम करने की उनकी कोशिश थी वो स्पीच भी अच्छी तरह से देते थे उनके एरिया में कुछ कार्यक्रम भी हुए वहाँ लोगों ने बहुत अच्छी तरह से रिस्पांस दिया था मैं खुद था प्रफुल भाई थे बाबा थे जशांत थे सब हम थे लेकिन नहीं होना चाहिए तो हुआ इसका हमें बहुत दुख समाजकारण प्रशासन आणि राजकारणातल्या अचूक विश्लेषणासाठी बकर लाईव्हच्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म्सना लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा